तस्वीर है ना, अच्छा लग रहा मतलब तस्वीर क्या कितना चढ़ना कितना मैं देना बस ये वो बॉडीगार्ड खड़ा सीधा रंग बता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डेरा गाजी खान का मौसम चेक करें, ये देखें हल्की हल्की स्मोक भी है, ठंडा ठंडा मौसम है। यकीन करो इस मौसम में मुझे तो बड़ा ही मज़ा आता है। इनको लग रही है मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा ठंड। इन दोनों ने एक दूसरे को छुपाया हुआ है। ये देखें करीब से आप लोगों को दिखाता हूँ, भाग ना जाए तो। ओए, गुल्लू माशाल्लाह कितना प्यारा है यार, यकीन करिए देखो। देखो तो सही यार, यकीन करो कितना प्यारे हैं माशाल्लाह। रुको तो सही यार, नहीं इधर है इधर है इधर इधर है। अपना मुंह तो दिखा, शर्म ना करो शर्म ना करो। ये मुझे बड़ा प्यारा लगता है, ये देखो वो कालू कालू भी बैठा हुआ है। कालू इधर आ। कालू भाग गया है। यहाँ पे जो है ना बहुत सारे मौसमी रखे हुए हैं, क्योंकि ये लगाते हैं रेढ़ी वहाँ पे बाहर सुबह के टाइम पे। काफ़ी दिन हो गए मुझे लाहौर से डेरा गाजी खान आए हुए हैं। आज मुझे बड़ी याद आ रही है यार लाहौर की, अपने दोस्तों की, इस्माइल की, अली की। यकीन करो रिक्शे पे जो घूमते थे, अब तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास गाड़ी है। वो देखें इस सामने खड़ी हुई है। अब्बू जो है ना पानी डाल रहा है गाड़ी में, और मैं यहाँ पे सुकून से खड़ा हूँ। अब बस मसला ये है कि लाइसेंस बन जाए। यकीन करो लाइसेंस बने फटाफट यहाँ से निकलते हैं। अब मेरा दिल यहाँ पे नहीं लग रहा। वहाँ पे गाड़ी पे अब इंजॉय करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे, मस्ती मौज होगी फिर से वही। गाड़ी की करते हैं थोड़ी बहुत सफाई। ये देखें थोड़ी बहुत मिट्टी लगी हुई है, इसको करता है साफ़। पानी अब्बू ने पूरा कर लिया है। मोबाइल चेक करता है सबसे पहले जो है ना, पानी और मोबाइल चेक किया करें आप लोग सुबह सुबह। मोबाइल जो है ना पूरा है, पानी अभी पूरा कर लिया है। ये है जी, इधर चला जा सम। ये देखिए ये है इंजन की कंडीशन। गाड़ी को कपड़ा मारने से पहले सबसे पहले करते हैं स्टार्ट, क्योंकि गाड़ी जो है ना सर्दियों में ठंडी होती है। 10-15 मिनट स्टार्ट खड़ी रहेगी तो इंजन जब तक गर्म हो जाएगा। ये हो गया स्टार्ट। अब जब तक हम इसको करते हैं लश पश। गाड़ी को साफ कर लिया, टायरों को पानी शानी मार लिया। ये देखें ये चेक करें फुल चमका दिया है। सर्दी की वजह से मेरे हाथ कांप रहे हैं, यकीन करो इतनी ठंड है। बस रिक्शे को भी ऐसे साफ करता था, चलाता कम था साफ ज़्यादा करता था। लेकिन ये तो गाड़ी है, इसको तो चलाऊंगा भी सही, साफ भी फुल रखूंगा, क्योंकि इस पे पैसे भरे हुए हैं। उस पर भी पैसे भरे थे लेकिन उस पर कम भरे थे, इस पे तो ऐसे समझ लो कि फुल ज़्यादा भरे। अंदर भी सफाई कर लिए। ये देखें ये चेक करें। अब जब ये लाहौर पे ड्राइव यंगो पे चलेगी इसकी हालत ख़राब हो जाएगी, लेकिन इसको कोशिश करूँगा कि मैं हल्का फुल्का जो है ना काम करवाता रहूँ। लेकिन पहले तो मेरा इरादा ये है कि इसको फुल जो है ना मॉडिफिकेशन करवा दूँगा लाहौर में जाकर। अब चलते हैं सीधा घर, नहा के फ्रेश हो के नाश्ता वगैरह करके फिर चलेंगे कहीं घूमने। लो जी हमारे साथ एक सीन हो गया है। वो सामने वाले दरवाजे की चाबी जो है ना अंदर भूल गए इधर। अब गाड़ी नहीं निकल सकती। यहाँ पे भूल गए, पता नहीं नज़र ही नहीं आ रही। अब यहाँ पे ताला लगा लिया है। देखते हैं वो रेडी वाले शायद आ जाए, वेट करते हैं, वरना फिर गाड़ी को इधर साइड पे लगा कर पैदल जाएंगे घर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा जी नाश्ता वगैरह कर लिया, अभी तक नहाया नहीं हूँ क्योंकि थोड़े से काम में इतना मसरूफ़ हूँ। बस वापस आके नहाते हैं। ये देखो ये मेरा भैया बैठा हुआ है, हम जो है ना छोटा सा एक काम करना है वो करते हैं। बिस्मिल्लाह करके चलता है टाइम मक्का हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी जा रहे हैं, छोटा सा एक काम करना है वो करते हैं, फिर उसके बाद नहा के फ्रेश हो के फिर देखेंगे कहाँ जाना। दोस्त भी इंतज़ार में खड़े हुए हैं। बच्चों आगे से हट जाओ बच्चों। बच्चों छोटे मोटे बच्चों से लोगों का ये कहना था कि तवाब जो है ना कभी भी गाड़ी चलाना नहीं सीख सकता। उन सब के ख्वाब को जो है ना मैंने अधूरा कर दिया है। अपने शहर में गाड़ी चला रहा हूँ। मेरा भैया देखें, वह किधर देख रहा है, वह किधर किधर देख रहा है। अच्छा छोटे से काम करने थे करके मैं आ गया हूँ घर वापिस।
अब चलते हैं सीधा, पहले फ्रेश होते हैं, पेट्रोल भी मैंने डलवा लिया, फिर चलेंगे कहीं घूमने। उससे पहले कर लेते हैं हम अपने व्लॉग का इंट्रो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब जो है ना खैरियत होंगे, मजे में होंगे, खुश होंगे। जल्दी से यार मेरे यूट्यूब चैनल को जो है ना सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑल पे करके वीडियो को लाइक शेयर कर दो। मैं जब तक तैयार श्यार होके फिर आप लोगों से मिलता हूँ। 1 eternity later. गाड़ी का मुझसे हो गया था एक्सीडेंट, बहुत ही ज़्यादा मैं सैड हो गया था। अब्बू ने वीडियो बनाने से मना कर दिया था, इस वजह से मैंने वीडियो नहीं बनाई। तो ये ना करा हैं ये दे तस्वीर है ना, अच्छा मतलब तस्वीर अच्छा कितना चढ़ना कितना मैं मुझे देना बस। ये वो बॉडीगार्ड खड़ा सीधा रंग बता रहे। दिल पे जख्म खाने के बाद अब गाड़ी को लेके जा रहे थे सीधा मैकेनिक के पास। अब हालत कुछ ऐसी हो गई थी, डेंटर जब गाड़ी को हथौड़ा मारता था वो मेरे दिल को जाके लगता था। हाय हाय मत पूछ मेरे दिल की कहानी मेरे हमदम, इसमें कुछ पर्दा नशीनों के भी नाम आते हैं। हाय यार पता नहीं क्या हो गया है रिक्शे को। तुझे क्या है यार, मुझे तू तो सुकून से बैठ, मुझे व्लॉग तो बनाने दे। अभी पहले से जाने टेंशन है, तू और टेंशन दे रहा है मुझे। यार एक मिनट बात तो करने दे, एक मिनट। हर वक्त लड़ाई नहीं करते हैं मुझे यार, गंदा बच्चे ना यार ना। भैया बात सुन एक मिनट। अच्छा जी, आज आप लोगों को क्या बताऊँ, मेरे पास बुरी खबर है, बुरी खबरें ही खबरें हैं। रिक्शा जो है ना, वो गाड़ी जो है ना, अब बात ही नहीं समझ आ रही क्या करूं, क्योंकि दिमाग कल से मेरा काम ही नहीं कर रहा। कितने मज़े में चिल मॉल में व्लॉग बना रहा था। रात को जो है ना मैं जा रहा था, बस वो पता नहीं क्या दिमाग घूमा है, सामने से ट्रक की लाइट पड़ी है मेरी आंखों में, जाते ही खड़े रिक्शे में गाड़ी मार दी है। रिक्शे वाला बेचारा जो है ना दूर जाके गिरा। रिक्शे में सुकून से बैठा हुआ था, मोबाइल चला रहा था, पता नहीं क्या कर रहा था, मुझे नहीं पता। फिर वो बाहर निकला, कहता यार मेरा नुकसान हो गया ये वो। मैंने उससे माफ़ी मांगी, मैंने कहा सॉरी भाई गलती होगी, बस उसने भी जाने दिया। फिर मेरा दिमाग ख़राब, मैं चुप चुपाते घर पहुंच गया। घर आके गाड़ी खड़ी की, कुछ बातें अब्बू से भी सुनी, फिर सुकून से जाकर सो गया। रात सारी सोचता रहा कि मेरे साथ हुआ क्या है। बस अभी उठाऊँ, दिमाग काम ही नहीं कर रहा, क्या करूँ। चलो कोई बात नहीं, जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, इसमें कोई अल्लाह ताला की मर्जी होगी। तुझे क्या है, तू कब से हंस रहा है? इसकी मैं पेंटी लगा लूँ पहले, सुबह से ये बदमाश बना हुआ है। हाँ निकल। अच्छा मेरे साथ बदमाशी करेगा? हाँ मेरे साथ बदमाशी? मैं कब से जो है ना व्लॉग बना रहा हूँ, मुझे जो है ना तंग कर रहा है सुबह से, मुझे बात ही नहीं करने दे रहा। मैं पता नहीं कितनी बार कट ले चुका हूँ इसकी वजह से। अब तमीज़ से बैठ नहीं बैठता। हाँ बदमाशी करेगा मेरे साथ, मेरे साथ बदमाशी करेगा? हाँ करेगा बदमाशी? क्या करेगा? करेगा बदमाशी? करेगा? क्या करेगा? हाँ क्या करेगा? क्या अब मुझे ये देख, बात करने दे, डिस्टर्ब ना कर। मैं तुझे कब से कह रहा था आराम से ठहरा, अब तुझे मार खा के सुकून मिला है? रुक जा, अब तुझे अब तेरे फेंक लगा। हाँ अब तुझे चल बोल, कौन पागल है? जल्दी बोल, जल्दी बोल, जल्दी। मैं पागल हूँ। कौन नहीं बोल, हयान पागल है। यार पागल है। हमारे सामने आ गए हैं गर्मा गर्म नूडल्स। अब हम दोनों की लड़ाई हो गई है बंद, ठीक है? हाँ अब सुकून से बैठ कर खाते हैं नूडल्स। चलो आ जाओ, एक बार सुलह कर ले, हम दोनों की हो गई अच्छे से सुलह, ठीक है? भैया गाड़ी किधर गई है? भैया गाड़ी जो है ना बनने गई हुई है, मैकेनिक के पास खड़ी हुई है। वो साइड वाला फेंडर जो है ना टेढ़ा हो गया था, वो भी डेंटर के पास सीधा हो गया था। कल छोटे मोटे काम है, रंग वगैरह भी वहाँ पे होना है। फिर उसके बाद इंशाल्लाह कल जो है ना गाड़ी ले आऊँगा। उम्मीद करता हूँ कि मेरा आज का व्लॉग आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन ऑल पे करके वीडियो को लाइक शेयर कर देना। मिलते हैं अगले व्लॉग में। टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।